Hello students, our today's topic is articles. Today we will learn about articles. Apart from this video, I am sending you one more video in which you will get the definition of article. What is article? Article kya hote hain and what are the uses of them aur unka kya use hota hai. Okay, so let's learn. In this chapter, we will learn about indefinite and definite articles and their uses and which are three major articles. Articles कौन कौन से होते हैं? A, an, and the. ये हमारे तीन articles होते हैं. Okay. Now, let's read this. Kyra is wearing the bright red frock while Samira is dressed up in the pink top and brown pants. They are sitting on the bench in a park. A weather is pleasant. Kyra is eating an ice cream. Samira is eating apple. Crows are cawing incessantly and an little bulbul is hopping here and there. Both of them are enjoying a sight. Now let's read again. Kyra is wearing a bright red frock while Samira is dressed in a pink top and brown pants. They are sitting on a bench in the park. The weather is pleasant. Kyra is eating an ice cream. Samira is eating an apple. Crows are cawing incessantly and a little bulbul is hopping here and there. Both of them are enjoying the sight. So both the paras are similar, but there is a bit wrong articles are used here, and here they have correct them. See, कैन यू टेल विच पैराग्राफ इज करेक्ट? क्या आप बता सकते हैं कि दोनों में से कौन सा पैराग्राफ करेक्ट है? येस, यू आर एब्सोल्युटली राइट. पैराग्राफ टू इज द करेक्ट. पैराग्राफ टू जो है वो बिल्कुल करेक्ट है. मेरे पैराग्राफ वन इज इनकरेक्ट. और पैराग्राफ वन के अंदर जो आर्टिकल्स यूज किए हों वो इनकरेक्ट हैं. सो कैन यू टेल वॉट द मिस्टेक्स इन पैराग्राफ वन? इन पैराग्राफ वन द वर्ड अ एंड द हैव बीन यूज इनकरेक्टली. यहाँ पे जो अ एन और द है इनका यूज ठीक ढंग से नहीं किया गया है. Okay, see, there are three articles, a, and the. A and an are indefinite articles. A और an क्या होता है? Indefinite articles होते हैं. They refer to general things, जो कि आम चीज़ों के बारे में हमें बताते हैं. Examples, a Christmas carol, an aunt, an ice cream, a sledge. Okay, these are the general things. The article A is used before singular countable nouns that begin with the consonant sound. Article A singular countable nouns के साथ में, जो कि consonant के साथ start होते हैं, उनके साथ में हम a का use करते हैं. जो words, जो nouns, countable nouns होते हैं जो कि consonant sound के साथ start होते हैं, उनके साथ में हम a का use करते हैं. Only singular, a yo-yo, a zoo, a poem, a fountain. Okay, the article an is used before singular countable nouns that begins with the vowel sound. और an का use हम उन countable nouns के साथ में करते हैं जो कि vowel sound के साथ start होते हैं. For example, an essay, an umbrella, an orange, an answer. An also comes before the words whose first letter sound like vowel. An उसके साथ भी use किया जाता है जिसका first letter का sound क्या है? Vowel का हो. Like an R. H silent है यहाँ पे, but the sound is of vowel. यहाँ vowel का sound आ रहा है. An MP. Sound of M. An honest man. H is again silent. A European. Sound of U. A university. Sound of U. A one man show. Sound of V. Von. वन है ना. सो दीज आर द डिफरेंट साउंड्स कि जहाँ हमें साउंड वॉवल्स का आगत, वहाँ पे हम एन का यूज़ करेंगे. ओके, अ एंड एन आर यूज्ड टू पॉइंट आउट अ जनरल और अनस्पेसिफिक पर्सन, थिंग्स और एनिमल्स. अ और एन का यूज़ क्या है? जनरल और अनस्पेसिफिक पर्सन, थिंग्स और एनिमल्स को पॉइंट आउट करने के लिए किया जाता है. फॉर एग्जाम्पल, आई सॉ अ मैन रनिंग आउट ऑफ मिस्टर दीक्षित हाउस. जैन इज ईटिंग एन एप्पल. In all the above sentences, the nouns refer to are general. कि यहाँ पे बिल्कुल general persons की बात है और ये general चीज़ों के बारे में ही बात की गई है. They are also used to make generalizations. The sitar is a string instrument. Any sitar you pick is a string instrument. मतलब कि general चीज़ की बात हो रही है कि जितने भी string instrument होते हैं आप कोई भी ले लीजिए,
और नॉट ओनली सितार, आप कोई भी इंस्ट्रूमेंट पिक कर लीजिए उस वो स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट ही होगा, ठीक है। एन एलिफेंट इज़ अ लैंड एनिमल, एनी एलिफेंट यू सी, आप कोई भी एलिफेंट देखिए वो लैंड एनिमल होगा, कि हम कोई स्पेशल एनिमल की बात नहीं कर रहे हैं। ओके ओके, नाउ द रेफर टू स्पेसिफिक थिंग्स और नॉन थिंग्स, द का यूज़ होता है स्पेसिफिक थिंग्स के लिए और नॉन थिंग्स के लिए। इट इज़ नॉन एज द डेफिनेट आर्टिकल, इसका डेफिनेट आर्टिकल के लिए यूज़ किया जाता है। इट इज़ यूज वैन वी मैंशन समथिंग और समवन फॉर द सेकेंड टाइम, और इसका यूज़ तब भी किया जाता है जब हम किसी चीज़ को दूसरी बार मैंशन करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आई सॉ अ यंग बॉय, मैंने एक यंग बॉय देखा सेलिंग न्यूज़पेपर। सो नाउ वी हैव मैंशन कि मैंने एक यंग बॉय देखा। नाउ अगेन वैन वी राइटिंग द सेंटेंस, देन वी विल यूज़ द इंस्टेड ऑफ अ, कि हम बार बार सेंटेंस में अ यूज़ नहीं करेंगे। मैंने एक यंग बॉय देखा, ठीक है। देन द बॉय वॉक्ड बेयर फुट नॉकिंग ऑन द कार विंडोज टू सेल हिज न्यूज़पेपर, और लड़का क्या था, वो नंगे पैर कार की विंडो को नॉक कर रहा था, चल रहा था अपने न्यूज़पेपर्स को सेल करने के लिए। सो इफ अ पर्सन इज डिस्कस्ड इन द सेंटेंस एट द बिगनिंग, देन वी यूज आर्टिकल ए, एंड लेटर ऑन द सेम विल बी इंट्रोड्यूस्ड बाय द। इट कम्स बिफोर द हेवनली बॉडीज, द सन, द अर्थ, द मून। तो जो चीज़ें इंडिविजुअल होती हैं उनके साथ में क्या लगता है, सन इज़ ओनली वन, अर्थ, मून, ऑल दीज आर ओनली वन, तो इनके साथ में द का यूज़ होता है। इट इज़ यूज बिफोर द नेम्स ऑफ